तो आज हम बताएंगे अपने वीडियो में जो अपना साउंड इफेक्ट डालते हैं वो कैसे डालते हैं। पूरी डिटेल आपको हम देंगे, केवल आप वीडियो स्किप नहीं करिएगा। नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक करिए और कमेंट करिए। सबसे पहले हम अपने वीडियो में गूगल गूगल खोलते हैं और उसमें सर्च करते हैं माई इंस्टेंट्स। और इसमें काफ़ी इफ़ेक्ट्स हैं जो कि ट्रेंडिंग में इंडिया के चल रहे हैं, वो आपको दिखाएंगे। यहाँ से आप डाउनलोड तो कर सकते हैं। देखिए ये इस वीडियो के माध्यम से आपको अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करिए। और आप इसी तरह की जानकारी हमारे चैनल पर लेते रहिए। धन्यवाद दोस्तों, थैंक यू।